तो गाइज आज के इस वीडियो में हमारे पास है बलून और ये है हेयर ड्रायर। तो अब देखना ये है क्या ये फूला हुआ बलून इस हेयर ड्रायर की हवा को झेल पाएगा या फिर नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो अभी के अभी कर लीजिए।